तो आज मैं बताने वाली हूँ धन्वंतरी कफ सिरप के बारे में, जो शहद, अंगूर, तुलसी, गुलेल, वासरा, जायफल, मूलहठी, लौंग, त्रिकटु, कंठकारी से मिलकर बना हुआ है। 100% प्राकृतिक और सुरक्षित, बिना किसी हानिकारक रसायन के खांसी और सर्दी से त्वरित राहत, गले की खराश और जलन को कम करता है, प्रतिरक्षा शक्ति बढ़ाता है, प्राकृतिक घटक श्वसन स्वास्थ्य को सहारा देता है। नॉन ड्रोजिक फार्मूला सिरप से नींद नहीं आती है, इसलिए इसे दिन में भी सुरक्षित रूप से इस्तेमाल किया जा सकता है। प्रौढ़ के लिए इसका यूज़ 1 से 2 चम्मच दिन में 3 बार, छोटे बच्चे के लिए आधे से 1 चम्मच दिन में 3 बार। प्रभावी परिणाम के लिए इसे गुनगुना पानी या दूध के साथ लिया जा सकता है। थैंक यू फ्रेंड्स।